तगड़ी बैटिंग लाइनअप है तो हमारे पास भी एक तगड़ी बॉलिंग लाइनअप है, उड़ा देंगे हम उन्हें। तो सर क्या समझे कि कल एक बात बताऊं मैं आपको, ये कुछ हद तक ना जो कंडीशंस होंगी यहाँ पे, आई थिंक वो पाकिस्तान को फेवर करती है, क्योंकि ये एडलेड की ड्राई कंडीशंस नहीं है जहां पर बॉल हिला नहीं और बटलर या हेल्स ने टांग रखी और जहां दिल किया मार दिया। बहुत ज्यादा ठंड है इस वक्त, मतलब अचानक से फिर से ठंड हो गई। बरसात आपने देखी है, मैच की सुबह, मैच की दोपहर तेज बरसात है। अब मुझे लगता है कि बॉल थोड़ा हिलेगा, और बॉल अगर हिलेगा तो फिर इतना आसान नहीं होगा कि बटलर ने यहाँ से रखा यहाँ मार दिया, वहां से रखा वहां मार दिया। एक तो ये ड्रॉप इन पिच है, सेकेंडली जो मौसम है ओवरकास्ट है, नमी रहेगी, तो यहाँ पर बॉल आप देखेंगे हिलेगा। ये वही मैदान है बाय द वे जहां पर आयरलैंड ने इंग्लैंड को हरा दिया। बट द पॉइंट इज कि इंग्लैंड के पास बिग मैच तजुर्बा ज्यादा है। मैं तो मैथ्यू हेडन की बात कर रहा था। मैथ्यू हेडन ने जो बात बोली है वो गलत नहीं बोला उन्होंने गलत नहीं बोला कि अगर उनके पास बैटिंग है तो हमारे पास बॉलिंग है। बिकॉज भाई साहब बड़ा इंपॉर्टेंट शो चल रहा है, एक्सचेंज 22 में किसको बाय करना है, किसको सेल करना है, वो सब चल रहा है। तो खैर, तो उसमें यह है कि बात ही बुला दी इन लोगों ने। हाँ, तो उनके पास 6 के 6 जो बॉलर है वो विकेट टेकिंग बॉलर है। जहां पर आपके पास 4 अच्छे फास्ट बॉलर हो, जहां आपके पास 2 स्पिनर्स हो जो कि विकेट टेकिंग हो, तो किसी भी बैटिंग डेप्थ वाली टीम के लिए आसान नहीं होगा। हाँ, बिग मैच एक्सपीरियंस जरूर है इंग्लैंड के पास, बट पाकिस्तान भी तो जबरदस्त क्रिकेट खेल के आया है। तो मौके पर सर उनका जो एक कंसर्न था कि ऊपर से भी रन नहीं आ रहे थे, और हमने मिडिल ऑर्डर में भी उनको तड़पते हुए देखा था। लेकिन अब तो दोनों ही डिपार्टमेंट, आप मिडिल ऑर्डर भी चलने लग गया, ओपनर भी चलने लग गए, अब तो अपने आप को एकदम इम्प्रोवाइज कर दिया सर उन्होंने आखिर में आते आते। बॉलिंग थी अच्छी, बॉलिंग थी आपके पास। हाँ, तो लेकिन फिर यही तो फिर वही है ना। आप देखिए, आप टीम कैसी भी हो, आप 1983 में इंडिया की टीम तो नहीं थी ना, कमजोर ही थी ना, फाइनल में पहुंच गई थी तो अच्छा क्रिकेट खेल के पहुंची थी, सब कुछ चलना शुरू हो जाता है। तो सिमिलरली मुझे लगता है कि अगर आप पाकिस्तान की आप बात करते हैं, इनके ना ओपनर्स को आई थिंक ये 150 से 160 रन शूट करते हैं। इट अलाउज देम द टाइम, टेक्निकली तो चलो अच्छा खेल, इनको मारना नहीं पड़ता। इनको दिक्कत आएगी 180, 185, 190, वो इनको दिक्कत आएगी। फिर वो इनका स्ट्राइक रेट एक मसला बन जाता है, फिर ये बिंदु गेंदे खानी शुरू कर देते हैं, फिर ये सामने वाले पे प्रेशर बना देते हैं। तो वो 160, 165 में ये टीम ठीक है, हो ना हो इन कंडीशंस में आप 160, 165 का मैच देख रहे हो। और जब आप जीतते हैं ना, जब आप जीतते हैं तो फिर यार तो सब कुछ चलना ही शुरू हो जाता है। आई थिंक इनका जो, अगर आप मेरे से पूछे, हाँ इनके पास फास्ट बॉलर्स हैं, लेकिन अगर आप मुझसे एक प्लेयर इनका पूछें, शादाब खान। शादाब खान है इनके एक एक्स फैक्टर, जो बैट के साथ, फील्डिंग के साथ और बॉलिंग के साथ। इसीलिए एक्सचेंज 22 पे अगर आप मुझसे पूछेंगे, मैं सबसे पहला प्लेयर बाय करूंगा शादाब खान। सर हेडन की बात पे आ जाते हैं। अगर मैं कहूँ इंग्लैंड की बल्लेबाजी में उनके गेंदबाज विकेटें ले भी लेते हैं, तो इंग्लैंड के पास इतनी डेप्थ है बल्लेबाजी में कि वो वहां से रिकवरी कर सकते हैं। लेकिन अगर इंग्लैंड के गेंदबाज पाकिस्तान की बल्लेबाजी में घुस जाते हैं तो उनको रिकवरी का शायद वो मौका नहीं मिलेगा। नहीं, वो ठीक बात आपकी है, लेकिन फिर देखिए, ये ना हम लोग इंडियन क्रिकेट कवर कर करके इस तरह की बातें करते हैं। अगर ऐसा हो गया, अगर वैसा हो गया, अगर यहाँ 2 विकेटें गिर गई। और बोला ना कल बाबर आजम ने आज कि 1992 हमें इंस्पायर करता है। रमीज राजा ने बताया टीम को कि 1992 इमरान खान ने हमें ये कहा था कि तुम फेल नहीं हो सकते। इमरान खान ने कहा था एंजॉय करो यार, हार सकते ही नहीं, हम हारने आए ही नहीं है, गुंजाइश नहीं हारने की, हम सिर्फ जीतने आए और जीतेंगे। तो उन्होंने ये जो डिफेंसिव माइंडसेट होता है ना, यार अगर ये आउट हो गया तो क्या होगा, अगर यार वो आउट हो गया तो क्या होगा। बड़ी टीमें ऐसी नहीं खेलती है ना, ही बड़ी टीमें ऐसे बनती हैं चैंपियन, कि अगर ये हो गया। जब आप विराट कोहली की फॉर्म, इन हिज फॉर्म, उनकी ताकत जो थी, क्या थी, कॉन्फिडेंस था ना, अदर देन स्किल, कि यार मैं बैटिंग करने उतरता हूँ तो मैं ये सोचता हूँ कि मैं आउट ही नहीं होता। ये कहना आसान है, बट इसको समझिए, ये एक स्टेट ऑफ माइंड है ना। तो जब आपने चैंपियन बनना है, अब बटलर, हेल्स ये थोड़ी सोच रहे होंगे इंडिया के अगेंस्ट उस दिन, यार अगर आउट हो गए तो क्या होगा। वो दे वांटेड टू हिट यू आउट, और ठीक है, वो कभी रन बनेंगे, कभी नहीं बनेंगे, कभी बनेंगे नहीं बनेंगे। सो पॉइंट इज कि पाकिस्तान जीतता है तो पाकिस्तान के लिए बहुत ही बड़ी जीत होगी, मतलब ये एक बहुत बड़ा टर्न अराउंड होगा, मेरा मानना है। ये 1983 इंडिया की जो वर्ल्ड कप जीत है ना 50 ओवर की, उस तरह की होगी। क्योंकि 1992 में तो पाकिस्तान जीता था यहाँ पे, अगेंस्ट ऑड जीता था, नीचे से आगे जीता था, पर वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले उनकी टीम को बड़ा माना जा रहा था, उनके पास प्लेयर्स थे, उनका स्टार्ट अच्छा नहीं था। बट बाबर आजम की ये टीम जब यहाँ पे आई है तो इनको वर्ल्ड चैंपियन नहीं मान रहे। ऐसा नहीं कि इनके बहुत बड़े खलीफे थे। फिर उनको पता क्या होगा, उनकी क्रिकेट कैसे रिवाइव होगी। उनके ज्यादातर प्लेयर है 22, 23, 24, 25 साल। इफ यू बिकम अ चैंपियन एट दिस स्टेज, आप इस एज में आगे चैंपियन बन जाते हैं, फिर आपकी क्रिकेट ना अपने आप डायरेक्शन मिल जाती है। ऑन द अदर हैंड, इंडिया के ज्यादातर खिलाड़ी दे आर ऑन द रॉन्ग साइड ऑफ 30s।
आपके 7-8 प्लेयर तो ऐसे हैं जो 32, 34, 35, 38 साल के हैं। सो ये एक फर्क है। एवरेज एज ही 30 के ऊपर है। तो स्टेट ऑफ सर, माइंड एक- की बात आपने की सर, पाकिस्तान को भी मालूम है कि उनके सामने छोटी टीम नहीं है, बड़ी टीम ही है। और स्टेट ऑफ माइंड आप बटलर का अगर देखें, उनके अंदर जो फिलहाल सेल्फ बिलीफ है